अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज मैं आप लोगों को रेसिपी शेयर कर रही हूँ खांसी। अगर आपको खांसी हो गई है तो आप घर पे गाढ़ा बना सकते हैं। तो गाढ़ा बनाने के लिए चाहिए हमें 1 कप दूध। सो हम लोग 1 कप ले चुके हैं दूध, ये देखिए। अब इसमें एक पैन में डाल देंगे। अब हमें दूध को अच्छी तरह से धीमे आंच पे गर्म करना है। तो चलिए गर्म करते हैं। ये देखिए मैं दूध को रख चुकी हूँ। ये देखिए दूध गर्म हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम लोग चीनी, शुगर और हाफ़ टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास अदरक है तो आप इसमें अदरक भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको इसमें अच्छी खुशबू चाहिए तो आप इसमें इलायची भी एक ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरह से, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर खुशबू अच्छी आएगी तो तभी तो पीने का मन होता है ना, वरना कड़ू कड़ू लगता है किसी किसी को। वरना कोई कोई तो पी लेता है ऐसे ही। हल्दी वाला दूध तो पीते हैं बहुत सारे लोग, बट थोड़े बहुत लोग नहीं पीते हैं। तो इसलिए इसमें स्मेल के लिए इलायची डाल देना, खुशबू अच्छी आती है और अच्छा भी लगता है पीने के लिए गाढ़ा। हम यही कप यूज़ करेंगे, उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे फिर यूज़ करेंगे। अब इसमें एक रख देंगे छाननी। अब दूध भी अच्छे से गर्म हो चुका है, दूध नहीं सॉरी गाढ़ा। अब इसे छान लेंगे हम लोग। ये देखिए 1 कप डाली थी मैं, तो करीबन आधा कप के ऊपर हो गया है। गाढ़ा रेडी हो गया है गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। इस गाढ़े से हमारी खांसी ज़रूर कम होगी गाइस। ट्राई घर पे ज़रूर करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।